हाँ तो नया कौन है पहले एफर्ट के साथ कौन नहीं चलाया? अच्छा ठीक है। हाय एवरीबॉडी, माय नेम इज अदरीश, ये मयूर है। वी आर गोइंग टू दिस प्लेस कॉल्ड मराठी झटका। इट्स अबाउट 105 किलोमीटर्स फ्रॉम हियर। आप लोग में से राइड कौन कर रहा है पहली बार? लाइक लिटरली राइड पहली बार कौन कर रहा है? कौन कर रहा है? तो तू छोड़ आप लोग ग्रुप के साथ कौन कर रहा है? ग्रुप के साथ। ओके तो सिंपल है, आगे वाले का लाइक कीप द गाय इन फ्रंट ऑफ यू, पीछे वाले का है जो भी उसको देखो। बहुत ज़्यादा चिपका के मत चलाना, थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करो प्लीज। डिस्टेंस मतलब कितना, एटलीस्ट यहाँ से लेकर गाड़ी तक का जितना आपका ब्रेकिंग है उस हिसाब से, ठीक है। चिपका के मत चलाओ बिल्कुल भी, और प्लीज़ ज़रा ग्रुप के साथ में रहना, ठीक है। ओवरटेक मत करो। हाँ ओवरटेक मत करना। ये लीड पर रहेगा, ये मयूर जो है लीड पर रहेगा। सिंपल है, आप एक आदमी को पकड़ के रखो, आगे वाला जो है उसको पकड़ो, पीछे वाले को उसको पकड़ो, नंबर प्लेट नोट डाउन करो, जैसा भी ये करना है करो। प्रॉपर फॉर्मेशन रखना, पार्किंग लाइनअप रखना, सब कुछ अपने आप को करना है, कोई किसी का हेल्प नहीं करने आने वाला है। लाइट्स ऑन, मिरर्स आउटसाइड, जैसे कोई मिरर ऐसा अपना एयर कटिंग के लिए मिरर अंदर रख के मत चलाओ, सबका मिरर बाहर है, ठीक है। वन मोर थिंग, एक्चुअली मैं ब्लॉक करूंगा तो इन बिटवीन आई विल बी गोइंग चलेगा ना? ओनली ही इज अलाउड टू ब्रेक द फॉर्मेशन एंड गो अप। ही इज एन आदि, ओके, बिकॉज़ ही इज द मीडिएटर। टेल पे रहेंगे मैं और सलमान भाई। ये सलमान भाई देखो एवरीबॉडी, FG2 हाँ FG2 पर और वीरान रहेगा। हाँ बाकी का चलो एवरीवन, ठीक है। हैप्पी जर्नी, प्रिपेयर फॉर अ पार्टी। जोर से बोलो जय माता दी। चलो अभी तू मेरे ब्लॉग में आएगा। हाँ ठीक है चलेगा। ऐसा मत सकती है। I'm not comparing the technical stuff of my scooty with